الذين برا قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد. وعلى روحه ونفسه وسهره ووسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وارواح العالمين لتراب مقدمه الفدا واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام إياك والمسمعات في عظمة الله والتشبه به في جبروته صلوات الله محمد وعليه. احسان گرامی میں نے گزشتہ برس جناب مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کے عہد نامے کو شروع کیا تھا اور میں ایک صفحے سے زیادہ پڑھ نہیں پایا تھا. میں نے وعدہ کیا تھا زندگی اور مہلت ملی تو اس برس اسی موضوع کو جاری رکھوں گا. میں وہیں سے جہاں سے میں نے پچھلے برس مکمل یعنی موضوع کو اختتام پہ رکھا تھا وہیں سے میں جاری رکھوں گا. میں جو افراد نئے ہیں یا جن کو یاد نہیں ہیں بتا دوں, نہج البلاغہ ہمارے نزدیک یعنی اہل بیت کے ماننے والوں کے نزدیک قرآن کے بعد سب سے زیادہ اہمیت والی کتاب ہے. کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے مولا کائنات کو یہ کمال بخشا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو سمجھانے کا سب سے بڑا اعزاز مولا علی کے پاس ہے. تو مولا نے پورا نظام سمجھایا ہے کہ اللہ کیا چاہتا ہے, اور یہ جو عہد نامہ ہے موجودہ تناظر میں تو اس کی اہمیت اور زیادہ بڑھ گئی ہے. یہ نہج البلاغہ, وہ کہتے ہیں نا کچھ الفاظ کی سند کی ضرورت نہیں ہوتی, الفاظ بتاتے ہیں یہ علی کا کلام. مولا کا کلام مولا ہی کا کلام ہے, کوئی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اور امت محمدی کے اندر بڑے بڑے افراد کہہ گئے ہیں کہ اگر علی نہ ہوتے تو ہم ہلاک ہو جاتے. تو جناب مولا کائنات نے حضرت مالک اشتر کو مولا کے قریبی ترین جو افراد ہیں, جیسے صحابہ رسول میں حضرت سلمان فارسی ہیں, جناب ابو ذر غفاری ہیں, جناب مقداد ہیں, جناب عمار ہیں, جناب حذیفہ ہیں, ویسے ہی مولا امیر کے اصحاب میں حضرت مالک اشتر, حضرت کمیل ہیں, حضرت میسم تمار ہیں, حضرت قمبر ہیں. پردانِ گرامی جناب مالک اشتر مولا کے قریبی ترین افراد میں ہیں, اور مولا نے ان کو عہد نامہ لکھا اور خود میں خود جب شروع کیا تو کہا ہاذا, یہ وہ عہد نامہ ہے جو عبداللہ علی اللہ کے بندے علی نے امیر المؤمنین جو مومنوں کا امیر ہے. جو افراد ابھی تک ساتھ نہیں ہیں ان کے لیے جملہ واضح کر دوں, میں نے گزشتہ برس شاید یہاں یا کسی اور مقام پہ عرض کیا تھا, معصوم علیہ السلام کا کسی سے کوئی تکلف نہیں, نبی اور امام کا کوئی تکلف نہیں ہے. مثال کے طور پہ کوئی بھی بزرگ ہو تو ہم کہیں گے آپ محترم ہیں, بڑے ہیں. نبی اور امام کا ایسا مقام نہیں کیونکہ وہ معصوم ہیں. تکلف تعارف انسان اگر کسی کو قابل اہمیت نہ بھی سمجھتا ہو پھر بھی احتراماً دیتا ہے. نبی امام کا اخلاق سب سے اچھا ہوگا لیکن وہ تکلفاً کسی گنہگار کو اپنے سے بڑا نہیں بتائیں, ابھی بھی نہیں سمجھا سکا. عزیزان گرامی, اگر بعض اوقات کوئی لوگ لکھ دینا کہ کسی کو اس نام سے یا اس رشتے سے بلایا
अज़ीज़ाने किरामी, सरवरे कायनात का किसी से कोई तकल्लुफ नहीं है। जुमले को सुन लीजिएगा बहुत मोहतात अंदाज से, मौजूदा हालात के तनाज़ुर में जो पहुंच रहे हैं उन्हें सलाम है। पैगंबर सलाम कभी किसी को किसी खास रिश्ते से कोई ऐसा नाम नहीं देंगे, बल्कि सबको बुलाते थे तो नाम से, सिर्फ अली से कहा आप मेरे भाई हैं। इससे ज्यादा मैं खुद के नहीं पेश कर सकता। तो जाने गिरामी, सरवरे कायनात ने फरमाया अली मेरे भाई हैं, बाकी सब सहाबा हैं। तो मैं जुमला पेश कर दूंगा, तो तमाम के तमाम पैगंबर के सहाबा हैं, सारी उम्मत सहाबा का एहतराम करती है। तवज्जो, सारी उम्मत सहाबा का एहतराम करती है। सहाबा है दर वाले, अली है घर वाले। मकाम अजमत जनाब मौला कायनात को छोड़ा, मौला अमीर अलैहिस्सलाम जो समझाएंगे उन जुमलों को। तो जनाब सरवर कायनात अल्लाह के और रसूल खुदा के कलाम को समझने के लिए हमें मौला अली की जरूरत है। बहुत से आज भी अफराद कुरान पढ़ते हैं लेकिन समझ नहीं पाते, क्योंकि अहले बैत से दूर हैं, मौला अली से दूर हैं। पढ़ते कुरान हैं लेकिन कुरान समझ में नहीं आता, क्यों? कुरान जब भी कोई नारा लगा देगा कि हमें कुरान काफी है, तो खुद कुरान बताएगा मैं काफी नहीं हूं। पढ़ते जाओगे कंफ्यूज होते चले जाओगे, परेशान होते चले जाओगे। जब भी आले मोहम्मद को छोड़ दो, ज़ियारत अरबईन पढ़ेंगे अभी आप, ज़ियारत अरफा मौला हुसैन की, उस ज़ियारत में जुमले वहां पे लिखे हैं। छठे इमाम की ज़ियारत है, इमाम ने इसे सलाम किया, कहा ए फरजंदे रसूल, जिसने आपको छोड़ दिया उसने कुरान को छोड़ दिया, जो मासूम को। तो कुरान को समझने के लिए हमें नहजुल बलागा की जरूरत है। जुमलों को सुनिएगा। तो ये जो अहदनामा है, मौला अमीर ने ये जुमले लिखे कि ये अल्लाह के बंदे अली ने लिखा है जो मोमिनों के अमीर है। मौला का किसी से कोई तकल्लुफ नहीं है, मौला फरमा रहे हैं मैं मोमिनों का अमीर हूं। मौला के तमाम अलकाब में सबसे बड़ा लकब अमीरुल मोमिनीन है, नहीं पहुंचा सका। मौला के कितने अलकाब हैं? रसूल खुदा के भाई हैं, समझ दो तवज्जो, सैयदुल औलिया हैं, बेइंतहा अलकाब, सारे मजमे की तवज्जो रहे। मौला के अलकाब जितने, अल्लाह के 99 नाम, रसूल खुदा के 99 नाम, मौला अली के भी 99 तवज्जो। लेकिन सबसे बड़ा लकब मौला का है अमीरुल मोमिनीन। हजरत आदम से लेके कयामत तक आने वाले हर मोमिन के अमीर अली। जुमलों पे इसी मोहब्बत के साथ सुनिएगा, सख्त तरीन जुमले पढ़ने वाला हूं। मौजूदा बैनुल अक़वामी जंगों की सूरत हाल, जालिमों की सूरत हाल को मद्देनजर रखिएगा, मौला अली के फरमान को सुनिएगा। मैं पूरा आपकी खिदमत में जो मतालिब पेश कर रहा हूँ भरपूर अंदाज से कोशिश कर रहा हूँ। तो मौला फरमा रहे हैं, मालिक जहां तक बात पहुंची थी एक डेढ़ सफा तकरीबन बनता है जो मैं पढ़ चुका पिछले साल। फिर मौला फरमाते हैं मालिक इयाका खबरदार वल मुसामात हो फी अज़मतिल्लाह, खबरदार कभी अल्लाह की अजमत में उसका मुकाबला ना करना। और सुनिएगा, जो पहुंच रहे हैं उन्हें सलाम है। वला तशब्बुब ही फी जबरूते, और अल्लाह के जबरूत के अंदर उसकी शबी बनने की कोशिश ना करना। तवज्जो, क्या मतलब? कोई हुक्मरान जब हुक्मरान बन जाता है तो वो अपने आप को खुदा समझने लगता है। कुछ लोग पहुंच गए, मौला फरमा रहे हैं ओ मालिक वो जो पिछले गुजर गए फिरौन नमरूद शद्दा, ये जितने अफराद अपने आप को खुदा समझने लगे थे, याद रखिएगा जब कोई बंदा अपने आप को खुदा समझने लगे, रियाया को हकीर समझने लगे। अगला जुमला मौला अली अलैहिस्सलाम का, अल्लाह ऐसे हाकिम को जलीलो खार कर देता, अगर कोई जलीलो खार हो जाए तो समझ लो अल्लाह से लड़ रहा था। कुछ लोग पहुंच रहे, मेरा मौजू यही रहेगा, मेरा मौजू यही रहेगा, मुझे नहीं मालूम मजमा मेरा साथ देगा या नहीं देगा। अजान ग्रामी मौला फरमा रहे हैं मालिक ये हजरत मालिक अशरफ करीबी तरीन आदमी है, मौला जानते हैं जो मुआजरा में मालिक अश्तर का मकाम है कि जो मैं करूंगा मेरा मालिक, मेरा ये ऐसा गुलाम है मालिक अश्तर कि जो मैं चाहूंगा मालिक वही करेगा, किसी हालात में भी मालिक वो फैसला लेंगे जो अली अलैहिस्सलाम का फैसला होगा। अजान ग्रामी हर शिया को ये किस्मत हासिल नहीं है,
आज बड़े बड़े उलमा मुतहय्यिर परेशान होते हैं किन हालात में क्या फैसला करूं, और जिसे मौला फरमा दे मालिक वो फैसला करेंगे। मैं वाकयात नहीं पढ़ सकता हूं, मेरे इशारों पे पहुंच जाइएगा, हालात पाकिस्तान के जैसे हैं। अज़ीज़ाने गिरामी, मौला फरमा रहे मालिक वो फैसला करेंगे जो मैं फैसला करूंगा। जंगे सिफीन के इख्तिताम पे जनाबे मालिक किसी को गिरफ्तार कर रहे थे, नाम न कहलाइएगा। जब किसी आदमी ने आके कहा मालिक, मौला कहते वापस आ जाओ, कहा तुम्हारी बात नहीं मान सकता क्योंकि मैं खुद मौला को जानता हूं। मौला कभी भी किसी दुश्मन को, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के दुश्मन को आजाद नहीं जाने देंगे। मेरा जुमला पहुंचा? तो जनाब मालिक के अस्तर बाहर खड़े खैमे के गिरफ्तार करने के लिए हाकिम शाम को, इतने में दूसरा आदमी आता है, मालिक, मौला कहते वापस आओ। अब जनाब मालिक ने कुरान की आयत है, इस आयत को गौर से सुन लीजिएगा, पूरे पाकिस्तान के पूरी दुनिया के तमाम, ये आयत मौला के फरमान दोनों को साथ रखिएगा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा जाअकुम फासिकुन बिनबअइन फतबय्यनू, ए ईमान वालो अगर कभी फासिक, अगर कभी कोई फासिक, अगर कभी कोई फासिक आदिल के मुकाबले में फासिक, फासिक कोई खबर ले आए तो तहकीक कर लिया करो, फासिक की बात को ना मानना तहकीक किए बगैर। तवज्जो, अबुल आला मौदूदी, अल्लामा मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी जमात इस्लामी के बानी, नाम सुन रखा, जमात इस्लामी के बानी, पाकिस्तान हिंदुस्तान की जमात इस्लामी के बानी सैयद अबुल आला मौदूदी, उनकी तफसीर का नाम है तफहीमुल कुरान। इस आयत की तफसीर में उनकी तफसीर देख रहा था, उन्होंने लिखा ये आयत है वलीद इब्ने उकबा के लिए। तवज्जो, उसने पैगंबर से आके झूठ बोला था, यहूदियों ने आपकी बात को नहीं माना, अगर पैगंबर उसकी बात मान लेते जंग हो जाती, जंग से इस आयत ने रुकवाया। तवज्जो, पैगंबर ने सारे मुसलमानों से कहा अगर कोई फासिक खबर लाए तो तहकीक करना, बात ना मानना। अब पता चला बड़े बड़े अफराद पैगंबर से झूठी निस्बत दे देते थे। तवज्जो, मेरे जुमले पहुंच रहे जाने के रामी, भले भाई बहुत से अफराद थे, कलमा को था, मुसलमान था, उसके बावजूद अल्लाह कुरान में कह रहा है ईमान वालों अगर कभी कोई फासिक आए तो तहकीक कर लेना, बात को ना मान लेना। कई मरतबा कलमा पढ़ने के बाद भी लोग झूठ बोल सकते हैं। मौला अमीर फरमा रहे हैं मालिक आप मेरे करीबी तरीन आदमी है, जनाबे सिफीन के अंदर जनाबे मालिक के अश्तर गिरफ्तार कर रहे हैं मौला के दुश्मन को। जब दूसरा आदमी आया हजरत मालिक के अश्तर रुक गए, ऐसा ना हो मैं मौला को जानता तो हूं लेकिन ये पैगाम मौला ही कहो, मेरी बात वाज़े हुई भाई। पहला आदमी आया उसने कहा, अली अलैहिस्सलाम ने कहा रुक जाओ गिरफ्तार ना करना, कहा हो ही नहीं सकता, मेरे मौला का मिजाज ऐसा नहीं, फासिक को जालिम को अली कभी नहीं कहेंगे गिरफ्तार ना करो। तवज्जो, मैं पाकिस्तान के हालात नहीं पढ़ रहा हूं, मौला अली कभी नहीं कह सकते जालिम को फासिक को गिरफ्तार ना करो। जनाबे मालिक के अस्तर मौला का मिजाज जानते थे, क्या नहीं मान सकता मैं मौला के मिजाज को जानता हूं, ये अली नहीं कह सकते कि गिरफ्तार ना करो, क्या मैं गिरफ्तार करूंगा। दूसरा आदमी आया क्या मालिक, मौला अली कहते हैं गिरफ्तार ना करो। जनाबे मालिक ने फौरन सोचा, दूसरा आदमी आया ऐसा ना हो कि वाकई मेरे मौला ने फरमाया, रुक गए खैमे के बाहर खड़े अकेले, और जनाबे मालिक जवान नहीं थे, बुजुर्ग थे, बूढ़े आदमी थे, 70 बरस के करीब थे, अकेले मालिक के अश्तर का शाम की सारी फौज के हाकिम को गिरफ्तार करने के लिए अकेला जाना, इतना रोक था कि बोल नहीं रहे थे, उन्हें पता था ये बूढ़ा है, सफेद रीश है, कमर पे पटका, आंखों पे पट्टी, लेकिन ये मालिक अली का सिपाही है। जिस अली का सिपाही ऐसा हो सोचो अली कैसे। एक
جو فرما رہے ہیں نگرام. حضرت مالک اشتر نے فوراً الفاظ کہے, میرے مولا سے اتنی عرض کر دو میں اس خیمے کے باہر کھڑا ہوں, نام لیے بغیر, فلاں کے خیمے کے باہر کھڑا ہوں, ان قریب گرفتار کر کے ہاتھوں پاؤں میں رسیاں باندھ کے گھسیٹتا ہوا علی کے قدموں میں لانے پڑا. نام سب کے ذہنوں میں ہے کہ میں گرفتار کر کے رسیاں باندھ کے علی علیہ السلام کے مولا کے قدموں میں پھینکوں گا. اتنے میں تیسرا آدمی آ گیا, مالک مولا کہہ رہے ہیں کب واپس آؤ گے. جناب مالک کے آنسو بہنے لگے, اس کا مطلب ہے مولا ہی نے بلایا. ہاتھ میں تلوار تھی, گھٹنے پہ ماری, توڑ دی. اپنی تلوار اٹھاؤ, کیوں؟ میرے مولا نے روک دیا. جیسے ہی شام والے نے سنا کہ مالک اشتر واپس جا رہے ہیں, کہ پتھر مارو, تیر مارو, جو کچھ ہے مارو. کہ ابھی تو آپ بھاگ رہے تھے, رو رہے تھے, قرآن لاؤ واسطے دو, قرآن کا, قرآن کو مانتے تو قرآن کا واسطہ کیوں دے رہے ہو؟ نہیں مان تو کہا کہ ابھی تو آپ کہہ رہے تھے روکو مالک کو, قرآن کا واسطہ دو, اب کیوں پتھر مارے, اب کیوں نہیں ڈر رہے آپ؟ کہ تم نہیں مالک کو جانتے, میں جانتا ہوں. کہ کیا مطلب؟ کہ جب علی نے کہہ دیا اب مالک ہاتھ نہیں اٹھائے گا. میرے جملے پہنچے تھے جانے گرامی. یہ حضرت مالک اشتر کا مقام. ہم ایسے ایسے افراد کے اپنے آپ کو قدموں کی خاک بھی نہیں سمجھتے جو آل محمد کے اتنے وفادار. میرے جملوں کو ضائع نہ ہونے دیجیے گا, میں بہت زیادہ وقت نہیں لوں گا. اچھا جانے گرامی, وہ حضرت مالک اشتر جب مصر جا رہے ہیں, حضرت محمد ابن ابی بکر رضی اللہ عنہ, حضرت محمد جن کو مولا امیر نے پالا تھا, انہیں گورنر بنا کے بھیجا, شام والے نے شہید کر دیا. کیسے شہید کیا تفصیل کا وقت نہیں. تو مولا نے ان کو گورنر بنا, مالک محمد کی جگہ پہ آپ جائیے, گورنر ہیں. اور جب بھیجا تو جناب مالک اشتر سے یہ عہد نامہ کہا تھا, اس میں جملے کہے, خبردار کبھی بھی تشبہ بھی اللہ سے اللہ کی شبی بننے کی کوشش نہ کیجیے گا. جو لوگ پہنچ رہے ہیں انہیں سلام ہے. فی جبروتہ, اللہ کے ملک و ملکوت میں, اس کے جبر و جبروت کے اندر اللہ سے مقابلہ نہ کیجیے. یہ مولا امیر حضرت مالک سے نہیں فرما رہا ہے. اگر کوئی چوتھا خلیفہ بھی مانتا ہے تو او حکمرانوں, او عالم اسلام کے 57 ممالک کے بادشاہوں, او صدرو صدور وزرائے اعظم, سب سن لو, مولا امیر کا فرمان ہے, خبردار اللہ کی شبی نہ بننا. کوئی اللہ کی شبی نہیں ہوتا. وہ فرعون جو مقابلہ کرتا تھا اللہ نے اسے ذلیل و خوار کر دیا. جو اپنے آپ کو فرعون سمجھنے لگتا ہے, میں خدا تو نہیں کہوں گا, سمجھتے کیا میں خدا ہوں. فرعون کیا سمجھتا تھا؟ انا ربکم الاعلی. جملوں کو غور سے سنیے گا میرے بھائی, میرے بچے, میرے بزرگ. میری درخواست ہے, ہاتھ جوڑ کے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, ان میرے جملوں کو ضائع نہ ہونے دیجیے گا. کیا کہتا تھا؟ انا ربکم الاعلی. سب نے ربوبیت کا اعلان کیا, فرعون, نمرود, شداد اور آج کے بھی. ربوبیت کیا ہے اس پہ غور کریں گے. جو لوگ پہنچ گئے ان پہ سلام. سب نے الوہیت کا نہیں اعلان کیا, یہ نہیں کہا میں اللہ ہوں, الہ ہوں. کیا کہا؟ انا رب, میں رب ہوں. ربوبیت کا اعلان کیا. ربوبیت کیا ہے؟ تربیت سے پالنے والا. توجہ میرے جو بھائی پہنچ رہے ہیں, پالنے والا. کیوں کہتے تھے ہم تمہارے پالنے والے, ہم تمہارے خدا ہیں؟ بھائی تمہارا رزق ہم دے رہے ہیں. ابھی بھی سارا مجمع نہیں ہے. فرعون نے بھی یہی کہا ہے, نمرود نے, سارے ظالم بادشاہوں نے ایک ہی جملہ کہا, تمہارا رزق ہم دیتے ہیں اس لیے ہم خدا. اگر آج کا کوئی بادشاہ یا پیسے والا کہے ہم تمہیں کھلا پلا رہے ہیں تو سمجھ جائیے اندر فرعونیت پل رہی ہے. اور فرما رہے ہیں کوئی بھی دا, میرے جو بھائی میرے بچے جو پہنچ رہے ہیں ان کو سلام. عزیزان گرامی, کوئی آدمی یہ کہے, میں نے نام نہیں لیا کسی ملک کا, تمہیں گندم ہم دیتے ہیں, تمہارا خرچہ ہم دیتے ہیں, تمہیں نہیں معلوم یہ جتنا دودھ تمہارے ملک میں پہنچا ہے ہم نے دیا, یہ جو مکھن کے پانی کے جہاز اتر رہے ہیں یہ ہم نے امریکہ سے بھیجے. میرے منہ سے نام نکل ہی گیا. عزیزان گرامی, جہاں دنیا کے اندر
कोई भी हुक्मरान खाना खिला के एहसान जतलाए, समझ लीजिए अपने आप को खुदा नहीं कह रहा लेकिन अंदर फिरौन पल रहा। मेरे जुमले पहुंच रहे, ये फिरौनियत की अलामत है। कोई हुक्मरान अगर कहे मैंने तुम्हारा रिस्क दिया, अल्लाह कह रहे इन्हें नहीं मालूम हम रिस्क देते हैं, और जिनके सदके में खुदा रिस्क देता आप सलामत रहे। मैंने तो नाम भी नहीं लिया अभी, पाकिस्तान के हालात मुझे मालूम है। अच्छा जाने ग्रामी, जिनके सदके में रिस्क मिल रहा, खुदा की कसम हदीस नबवी है कि अगर मेरे वसी और मेरे जानशीन इस जमीन पे ना हो तो जमीन जमीन फट जाए। निगल्ले रहने वालों को अगर तुम्हें कुछ खाने को मिल रहा है तो कोई एक है ना खैबर में जिसके सदके में खा रहे हो और जिसका खाते हो उसी पे गौर आते हो। पता नहीं मेरे जुमले ये पहुंच रहे हैं कि नहीं। अच्छा जाने के रामी, जहां मौला मीर फरमा रहे हैं लफ्ज जो मौला ने इस्तेमाल किया का, जो भी अपने अंदर तकब्बुर महसूस करे हुक्मरान और रियायत में अपने आप को हाकिम समझने लगे कि मैं खुदा हूं तुम्हारा, तो मौला फरमाते हैं याद रखना अल्लाह उसे जलील व खार करता है, और जिसे अल्लाह जलील करे वतुइज्जु मन तशाउ वतुज़िल्लु मन तशा, परवरदिगारा तू जिसे चाहे इज्जत दे तू जिसे चाहे जलील करे। बहुत से अफराद पैबंद लगा कुर्ता पहनते हैं, कुछ लोग पहुंच रहे हैं अपने नालेन को खुद ही गांठते रहते हैं, अबा में जगह जगह तवज्जो जगह जगह पैबंद होते हैं, बोरिया नशीन होते हैं, जौ की रोटी खाते हैं, जमीन पे फटे हुए लिबास में बैठते हैं, लेकिन कायनात का निजाम अल्लाह उनके हाथ में देता। अल्लाह कहता है यही अमीर है। बहुत से पैसा कमा लेते हैं गनी बन जाते हैं फिर भी जली रखा। मिलाकर क्राइटेरिया ये नहीं है। मेरे जुमले पहुंच रहे ना मेरे भाइयों तक, मेरे बच्चे मेरे भाई इन जुमलों पर गौर कीजिएगा। अल्लाह ने ग्रामी मौला का एक जुमला सोने के पानी से लिख के पढ़े, वजू करके आंखों से चूम के मस करके पढ़े। एक जुमले में अगर लोग समझ लें, यहूदी और ईसाई भी अगर मौला का फरमान समझ लें तो जिल्लत से बच जाए। पूरी दुनिया का अमीर तरीन दीन व मजहब यहूदियत, 1,60,00,000 यहूदी हैं, 62,00,000 यहूदी दुनिया में। इतनी दौलत है कि बड़े बड़े मुल्कों की पूरा का पूरा मीडिया वो कंट्रोल करते हैं, हुक्मरानों को वो चलाते हैं, तवज्जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां उनकी, बड़े बड़े चेन स्टोर्स उनके, सारा कुछ उनका, लेकिन पूरी दुनिया गालियां बक रही है। खुदा की कसम मिंबर पे हूं मुबालगा नहीं कर रहा, कुछ अल्फाज बयान भी नहीं कर सकता, ऐसे मिंबर के खिलाफ है। पूरी दुनिया उन्हें गालियां क्यों? मौला फरमा रहे हैं दौलत आने पे फिरौन ना बनना, अल्लाह जलील कर देगा। बड़े बड़े जलील हो गए, वो नमरूद कहां गया? अल्लाह ने, मैं जुमला कहूंगा अभी वक्त है मेरे पास, जैसे आज आपने यहां के बच्चों को शायद उस तरह से मुझे नहीं मालूम अंदाजा है या नहीं, न्यूयॉर्क अमेरिका का एक बहुत बड़ा शहर है, नाम सुन रखा लंदन, ये दुनिया के गुनाहों के मरकज है, हर बुराई हर गुनाह पाया जाता है। अंग्रेजी में लफ्ज इस्तेमाल होता है सिन सिटी, गुनाहों के शहर, ये हमने नहीं नाम रखा। आप कहेंगे अली रज़ा रज़वी लंदन चला गया तो वहां पे भी सबको अलकार दे दिए, नहीं मेरा नहीं, खुद उन्होंने कहा, वो खुद कहते हैं गुनाहों का अड्डा, गुनाहों का मरकज खुद कहते हैं। एक शहर गुजरा है तारीख में, नाम है बाबिल, कुरान में भी लफ्ज आया बाबिल हारूत व मारूत, दो फरिश्ते नाजिल हुए जादू। पाकिस्तान में तो जादू नहीं होता होगा, मुसलमान है सब, क्यों जादू में जाएंगे? तौबा तायब है, खामोश हो गया, यहां तो जादू नहीं होता। पता नहीं क्यों जगह जगह बाहर निकलते हैं तो हर दीवार पर लिखा होता, जब लोग रुजू नहीं कर रहे तो इन्हें खर्चा कहां से मिल रहा है? इसमें इश्तेहारा लगवा रहे हैं,
एक दफा रुजू करके तो देखिए आप पे हर काम हो जाएगा। तू कोई बाबुल हवाई है? पहुंच रहा है या नहीं पहुंच रहा है? बाबुल हवाइज के मानने वाले जादूगरों के पास जाएं, पता नहीं लोग हैं या नहीं है। मेरे जुमले सख्त है, बुरा ना मनाइएगा। इदारे ग्रामी हर जगह पे फलां बाबा फलां, जिसे बच्चे भी बाबा ना कहते हो। खुदा ना करे कोई आदमी पढ़ाई का दावा कर दे और अल्लाह के नजदीक जलील हो। इदारे ग्रामी जुमलों को सुन लीजिएगा। तो बाबिल, उसे लोग कहते थे उरूसुल बिलाद, शहरों की दुल्हन। शहर का नाम तारीख में था उरूस, उरूस कहते हैं दुल्हन, उरूसा उरूस। बलद शहर, बिलाद जमा शहरों के, यानी उस जमाने का सबसे बड़ा शहर था। कौन था हाकिम? नमरूद। गुनाहों का मरकज, शिर्क का मरकज, हर गुनाह वहां होता था। शराब वहां थी, बुत परस्ती, हर गुनाह था। मैंने गुनाह नहीं गिनवाऊंगा। उस जमाने में 4 लाख आबादी थी, आपका तो कराची 4 करोड़ है। कराची से मुकाबला ना कीजिएगा, कराची से तो किसी का मुकाबला नहीं है। और कराची के मोमिनीन से कोई मुकाबला नहीं कर सकता। जितनी आजादारी पे पाबंदियां होती हैं, ये उतने ही जोर शोर से मजलिस में आते हैं। यकीन मानिए मुझे, दुनिया भर से दावते आती है। लोग कहते मौलाना कराची वाले जितने आपको हदिये देते होंगे, इतना गुना ज्यादा कर देंगे, तो हदिये पे आता हूँ। आप लोगों के इस ईमान की ताकत की वजह से आता हूँ, ना मैं खुद डरता हूँ और ना मुझे ऐसे जगहों पे जाने का शौक है जहां लोग डर जाते हो। हम शेर खुदा के मानने वाले हैं। तो जुमलों को सुनिएगा। बाबिल, शहर का नाम बाबिल, अंग्रेजी में आज भी कहते ना बेबीलोन, आपने नाम सुना होगा। बेबीलोन, ये बाबिल का नाम अंग्रेजी में बाइबल में आया, तौरात में लोग मिसालें देते हैं। अब ये बेबीलोन ये नाम इन्होंने पूरा रखा बाबिल का, सब गुनाहों का मरकज बन गया। अल्लाह ने अपने खलील से कहा, इब्राहिम आपको बाबिल जाना है तबलीग के लिए। क्या जनाब इब्राहिम को नहीं पता था नमरूद हक हुक्मरान है? मेरे जुमले बहुत रहे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पता था हुक्मरान नमरूद। हर शिर्क हर गुनाह मौजूद है, नहीं का परवरदिगारा मैं अकेला, ला वलद, अभी तूने औलाद भी नहीं दी, अगर उन्होंने मार दिया तो क्या होगा? खलील की ताकत ये थी, तेरा हुक्म है खलील जाएगा। हजरत इब्राहिम चले पहुंचे तो वहां पे वाकया तफसीली है, तफसील का वक्त नहीं है, मुझे एक नतीजा देना है। आपके जहनों में है ना कि उनसे कहा कि भाई ये जो बुत थे उन्हें बेचिए, बुतों की पूजा करते थे तो वो खुदा थे उनके लिए, हम बुत कह रहे हैं ना, उनके लिए तो खुदा थे, कभी आप हमारे खुदा बाजार में लेके जाके बेच दीजिए। जनाब इब्राहिम ने रस्सियां पांव में बांधी, घसीटते हुए बाजार में ले आ, पता नहीं लोग हैं या नहीं। उन्होंने कहा ये कौन है जवान, हमारे खुदाओं को रस्सियां बांध के बाजार में ला रखा, तुम्हारे खुदा अपने अपनी मदद कर नहीं सकते, तुम्हारी मदद क्या करेंगे? सारा मजमा नहीं है। अब पता चला जो अल्लाह हो या अल्लाह का वली हो वो मददगार होता, जो मदद ना कर सके ना उसे खुदा मानो ना अल्लाह का वली। मेरे जुमले बहुत, मैं तफसील में नहीं जा रहा हूं, इशारों में आगे बढ़ रहा हूं, तफसील है बहुत ज्यादा नहीं। ये रहीम आंधे ये खुदा मानते हैं। नमरूद तक बात पहुंच गए, एक नौजवान है, जहन में है ना आपके कुरान का ये वाकया, सबने कहा हम तफरी के लिए जा रहे हैं चलोगे? कहा इन्नी अना सकीम, मैं बीमार हूं। बीमार नहीं थे, नियत थी पीछे बुतों को तोड़ दूंगा। अब पता चला तकिया कुरान से साबित है। पता नहीं लोग पहुंच रहे नहीं पहुंच रहे।
कुरान की आयत है, मैं बीमार हूं आज नहीं जाऊंगा, पीछे सारे बुत तोड़ दिए। बुतों को तोड़ने के बाद क्या, एक बुत के कांधे पे वो कुल्हाड़ी रख दी जिससे सारे बुतों को तोड़ा, वो वापस आकर मन फाला आलह, हमारे खुदाओं के साथ ये सब किसने किया। फतन, क्या लफ्ज आया कुरान करीम में, फतह, एक जवान है युकाल लहू इब्राहिम, उसे इब्राहिम कहा जाता। तफसील है बहुत ज्यादा, मैंने कहा कि तफसील का वक्त नहीं, और जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा बड़े बुत से पूछ लो, कुल्हाड़ी तो इसी के कांधे पे रखी है, लगता है छोटे बुतों को तोड़ के बैठ गया। कब बुत कहां बुतों को तोड़ सकता है, कुल्हाड़ी कांधे पे भी हो तो कुछ नहीं कर सकता, नहीं है लो। अब पता चला जो बुत हो चाहे कांधे पे कुल्हाड़ी हो या हाथ में तलवार, बहुत रहे कर कुछ नहीं सकता। जनाजा के नामी, बस मैंने मुकम्मल किया, मैं जहां ले जाना चाह रहा हूं नतीजे देना चाहता हूं। नमरूद तक बात पहुंच गई, एक लड़का है कोई नौजवान आया है, वो कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, नमरूद का बुलाओ। जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखा, जनाब इब्राहिम बहुत नबी थे, बहुत पाकीजा खूबसूरत नूरानी, आप हैं मैं ही हूं, ये नहीं देखा इतनी बड़ी फौज इतना बड़ा दरबार। तवज्जो, अब पता चला दरबारों में जो जाके डर जाए मासूम नहीं होते, जो लोग पहुंच गए उन्हें सलाम, पता चला मर्द नहीं, अगर बीवियां भी दरबार में आके खुद बैठे पहुंच रहे, जो पहुंच रहे उन्हें सलाम। अब जनाब इब्राहिम अलैहि सलाम ने, मैं ही तौहीद को साबित किया पूरे गुनाह, उन्होंने कहा ठीक है हमने फैसला कर लिया, इब्राहिम मिन जनीक से आपको इस पहाड़ पे फेंकेंगे, चारों तरफ से लकड़ियां जमा होने लगी, हफ्तों महीनों लकड़ियां जमा करते रहे जलाने के लिए। बोला क्या कराची से मुकाबला ना कीजिएगा, कराची से तो किसी का मुकाबला नहीं है, और कराची के मोमिनीन से एक कंकरी चली सर में लगी, साला साहलों में अजाब मिलना के कुरान की आयत है कि मांगने वाले ने अजाब मांगा, अल्लाह ने कंकरी को नाजिल किया सर में लगी वही ठहर,
मैं बहुत सोचता था परवरदिगार एक कंकरी से मर गया, तो जहन में आया जब असाबे फील के लिए कंकरियां आई होंगी तो एक कंकरी रुक गई होगी। अल्लाह के दुश्मन को कंकरी मारेगी, बैतुल्ला के दुश्मन को कंकरी मारेगी, और मौलूदे काबा के दुश्मन को कंकरी ही मारेगी। शायद ये कंकरियां जो हम मारते हैं तीन शैतानों को हज में उसी की निशानी है। अदारे गिरामी पहली मजलिस है, मुझे इसके बाद और भी जगह पढ़ना है। मौला अमीर फरमा रहे हैं मालिक हुक्मरान बनने के बाद कभी तकब्बुर में मुबतला ना होना, ये तकब्बुर जिल्लत का सबब बनता है। हर उरूज को जवाल नहीं है, हर मुतकब्बिर को जवाल है। जब कोई आदमी बहुत ज्यादा गुरूर में आ जाए ना तो वो ये नहीं देखता सामने हुसैन इब्ने अली, वो इतना मगरूर हो जाता है, इतना बड़ा फिरौन बन जाता है कि वो कहता है हुसैन आप मेरी बैत कीजिए। मेरे जुमले पहुंच रहे हैं? मुहर्रम जब भी शुरू होता है ना तो पहली मजलिस में पूरी दुनिया में रस्म है कि मदीने के गवर्नर, बहनों में आगे मरवान इब्ने हकम वलीद इब्ने उकबा, जिन दोनों ने यजीद के खलीफा बनने पे इमाम हुसैन को पैगाम भेजा गवर्नर हाउस में बुलाया गया। बहनों में आगे वाकया, जैसे बुलाया पैगाम लाने वाला दरवाजे पे आया था, गवर्नर ने बुलाया हुसैन आपको गवर्नर साहब ने बुलाया। मौला जानते हैं नाना का शहर है, यहां जंग मुनासिब नहीं, मुकद्दस पाक शहर। जनाबे जैनब हर रोज शाम के वक्त मौला हुसैन की जियारत के लिए तशरीफ लाया था, सबके जहनों में है। बीबी ने शर्त रखी थी, बाबा अब्दुल्ला से आपने मेरा रिश्ता किया है मुझे कबूल है, लेकिन बाबा अब्दुल्ला से कह दीजिएगा मैं हर रोज अपने भाई हुसैन की जियारत के लिए आऊं। जनाबे अब्दुल्ला ने कबूल फरमाया। वो वक्त था जब जनाबे ज़ैनब तशरीफ लाई हुई मौला हुसैन की ज़ियारत के लिए। बीबी फरमाती थी जैसे आबे हयात होता है कि हुसैन को देखती हूँ मेरी जिंदगी बढ़ जाती है। ज़ियारत फरमा रही, देख रही है मौला हुसैन के चेहरे को। इतने में आवाज आई, उबैदुल्लाह मरवान इब्ने हकम ने वलीद इब्ने उकबा ने बुलाया, मैं नाम सुनना था। जनाबे ज़ैनब कुबरा जानती है मेरे बाबा के, मेरे भाइयों के दुश्मन। भैया मरवान की दावत पे मत जाइएगा, ये आपसे बुग्ज रखता है, कीना रखता है। हाँ बहन आप परेशान मत हो, यहां कुछ नहीं होगा। बीबी ने आवाज दी, सबके जहनों में है आवाज, अब्बास अली अकबर ओनो मोहम्मद कासिम अब्दुल्ला 18 जवाना ने बनी हाशिम को बुलाया। मेरा भाई गवर्नर के घर जा रहा दारुल इमारा मदीने के, साथ जाइएगा। जब जाने लगे ना सब तलवारें लगाते, तो बीबी ने एक मरतबा जनाबे अब्बास को और जनाबे ओनो मोहम्मद को देखा, ओनो मोहम्मद मैं दूध नहीं बख्शूंगी, मेरे भाई पे आंच ना आ रहे। अब्बास मेरे भाई हुसैन पे आंच ना आ रहे। मौला अब्बास ने कहा बीबी जब तक मेरी जिंदगी मेरी जान में जान है, मेरी जिंदगी है, मैं आंच नहीं आने दूंगा, मेरा आपसे वादा। मौला मस्जिद नबवी के साथ वाला घर था मौला का, करीब में गए तशरीफ ले गए। सिपाहियों ने जुमला कहा आपके साथ किसी को अंदर जाने की इजाजत नहीं, गवर्नर का हुक्म है कि आप तन्हा जाएंगे। जनाब अब्बास ने फौरन मौला की तरफ देखा, आपका हुक्म क्या है? कहा अब्बास रुक जाइए, हमें ने बहाना नहीं देना, आप रुक जाइए। अब्बास अगर मेरी आवाज बुलंद हो तो अंदर आ जाइए।
उन्होंने बैत मांगी, मौला ने कहा अगर तुमने बैत मांगनी है तो मस्जिद नबवी में मजमा आम में सबके सामने बैत मांगो, मैं वहां जवाब दूंगा कि मैं बैत क्यों नहीं कर रहा। तो वलीद ने एक मरतबा कहा हुसैन यहां तन्हाई में बैत कर लीजिए, हमें मालूम है आप अली के बेटे हैं, बैत नहीं करेंगे, यहां बैत कर लीजिए खामोशी से। तो मौला ने एक मरतबा वलीद की आंखों में आंखें डाल के देखा और कहा कि खबरदार अब तो हद्दतों ने बिल मौत, क्या तू मुझे मौत की धमकी दे रहा। तो उनमें से मरवान और वलीद ने इशारतन कहा कि अभी हुसैन की गर्दन उतरवा दे, ये तन्हाई है, ये अली के बेटे हैं, न बाप ने बैत की थी न भाई ने, न ये। जैसे इशारा किया ना तो मौला हुसैन ने बदन दावा से कहा यमना सरका, उसकी माँ का नाम लिया जो बदकारा थी, कहा कि तू किसका बेटा है, तू हद्दतों ने बिल मौत, क्या तुम मुझे मौत की धमकी देगा, मैं अली का बेटा हूं, तुम्हें और तुम्हारी फौज को यहां देख लूंगा। मौला का आवाज को बुलंद करना था। एक मर्तबा जनाब अब्बास ने कहा अली अकबर, मौला ने फरमाया था आवाज बुलंद हो तो अंदर आ जाइएगा। दरवाजे पे हाथ रखे, देखा दरवाजा अंदर से दारुल इमारा बहुत बड़ा दरवाजा था, महलों के जैसे दरवाजे होते हैं, दरवाजे को खोलना चाहा तो अंदर से दरवाजा बंद था। जनाब अब्बास ने कहा जवाना ने बनी हाशिम सब पीछे हट जाइए, पीछे हटाया, जनाब अब्बास ने अपना बाया बाजू दरवाजे पे मारा, दरवाजा गिरा दिया, तलवार खींची और एक मर्तबा मौला हुसैन की तरफ देख के फरमा मौला इन दोनों में से किसका सर उतारना है, वलीद का सर कलम करूं या मरवान का। मौला ने हाथ लगा मेरे मेरे का मैं यहां खून नहीं चाहता, मैं हाथ जोड़ के कहूंगा अगर देख सके तो अपनी तरफ जरूर देखिएगा। लेकिन कोई भी नहीं आया, मौला सबको बता रहे हैं इस हालत में भी मेरे शेर मर्तबा वाला बाहर निकले, घर आए, मैं मुकम्मल हूं, 5 मिनट की जहमत हूं, मजलिस है, रोने में बुख ना कीजिएगा, 5 से 7 मिनट कोई आंख ऐसी ना हो जिसमें आंसू ना आए। जनाब सैयदा से कहीं भी हम आए आने के बाद लोग जानते हैं ना, एक बीवी का नाम नहीं था, बच्ची कमसिन थी, नाम फातिमा सुग्रा है। जनाब अब्बास ने हर हर फर्द को बताया अली अकबर आपका नाम है, ऐ सैयद सजाद आपका नाम है, हाथ जोड़ के कह रहा हूं मैं जानता हूं सब आंखों में आंसू हैं। मौला अब्बास ने सबको बताना शुरू किया, यहां तक के एक बीबी से कहा अली असगर का नाम भी है। फिर एक मर्तबा बीबियों को बताना शुरू किया, बीबी जनाब जैनब की खिदमत में अर्ज किया आपका नाम है, जनाब उम्मे कुलसूम से अर्ज की बीबी आपका भी नाम है, जनाब रबाब से कहा आपका भी, सबको बताया। एक बच्ची ने खुद सवाल किया चाचा फातिमा कुबरा का नाम है, सकीना का नाम है, रुपया का नाम है, मेरा नाम नहीं है। मौला अब्बास ने दोबारा नाम पढ़े, फरमाया बीबी आपका नाम नहीं है, का चाचा जान दोबारा देख लीजिए शायद मेरा नाम रह गया हो, नहीं बीबी आपका नाम नहीं है। एक मरतबा जनाब फातिमा सुग्रा है, बाबा जान चाचा अब्बास कहते हैं सफर करने वालों की फहरिस्त में मेरा नाम नहीं है। मरहूम फजल अली तजवीनी ने जुमला अजीब गरीब लिखा है, मौला हुसैन ने बेटी को देखा फरमाया बेटी आप बीमार हैं, सफर नहीं कर पाएंगे, इसलिए मैं आपको छोड़े जा रहा हूं। कहा बाबा मुझसे कसम ले लीजिए मैं कहीं बीमारी का शिकवा नहीं करूंगी, बाबा मुझे साथ ले चलिए। बाजुलमान ने एक अजीब गरीब जुमला कहा है, बाबा अगर नहीं ले जा रहे तो अली असगर को मेरे पास रह लेंगे, बाबा मेरा दिल लगा रहा करेगा, मैं अली असगर को खिलाती रहूंगी। मौला ने एक मतलब इशारा किया, अली असगर नहीं रुक सकते,
वहां जाकिरी ने एक अजीब गरीब जुमला पढ़ा है, कहा बाबा अगर अली अकबर की शादी करेंगे ना तो बाबा मुझे जरूर बुलाइएगा। हजरत उमर अल्लाह बड़ा इत्तेहाद है मौला हुसैन का। बेटी को प्यार किया, 18 रजब का दिन निकल आया, मैंने तमाम कर दिया, मौला हुसैन ने मसनद बिछाई, आवाज दी, सब बीवियों से कहो तैयार हो जाए। जनाबे अब्बास ने नाका पे ऊंटनियों पे पानी रखा, खाने को रखा, बेहतरीन महफिलें सजाई। अली की बेटियां मौला अली के बाद पहली मर्तबा इराक जा रही हैं। सब बीवियों के लिए तैयारी, एक मर्तबा सब बीवियां अपना अपना सामान बांध रही हैं, बुर्के ज़ेबे तन, सब बीवियां तैयार हैं। इतने में जनाबे रबाब ने आवाज दी, अली असगर नहीं आ रहे। नाम अली असगर का है लेकिन वो फातिमा सुगला की गोद से नहीं आ रहे। एक एक बीबी आगे बढ़ी, अली असगर आ जाइए, एक एक बहन आगे गई, अली असगर नहीं आ रहे। मुअर्रिख ने लिखा जनाबे सैयदुल शुहदा आगे बढ़े, जनाबे अली असगर के कान में कुछ कहा, फौरन जनाबे अली असगर मौला की आगोश में। अब तारीख में नहीं लिखा मौला ने क्या फरमाया, लेकिन मेरा दिल कहता है मौला ने फरमाया होगा अली असगर बुरमला का तीर। मैंने तमाम कर दिया, आखिरी जुमले हाथ जोड़ के कह रहा हूं मुझसे पढ़ा नहीं जा रहा। एक मरतबा मैंने कहा था 5 से 7 मिनट, वक्त तमाम हो गया, 2 मिनट की जहमत दूंगा। जनाबे सैयदुल शहदा मसनद बिछा के बैठ गए, जो देख सकते हैं देखे, जो नहीं आंखें बंद करके मेरे साथ मदीने चलिए। रावी है अब्दुल्लाह इब्न सिनान, वो कहता मैंने देखा मदीने वाले कैसे विदा करते हैं नवासा रसूल को, रसूल के महबूब हुसैन को कैसे विदा करते हैं। क्या मैंने देखा जनाबे सैयदुल शहदा मसनद बिछाए बैठे हैं, एक अंदर से बीबी आवाज देती है, कौन सी बीबी आ रही है, आवाज दी हसन मुश्तबा की बेवा उम्मे फरमा आ रही। मौला हुसैन ने आवाज दी, आसिम माँ का बाजू पकड़ी, अब्दुल्ला घुटना जमीन पे रखिए, अली अकबर अम्मारी का पर्दा हटाइए, तवज्जो, अगर देख सके तो जरूर देखिएगा। इतने में किसी ने आवाज दी, लैला आ रही है, कहा अली अकबर माँ का बाजू पकड़े, आसिम घुटना जमीन पे रखे, अब्दुल्ला पर्दा हटाइए। एक एक बीबी आती गई, रावी आवाज देता रहा। इतने में रावी ने आवाज दी, अली की बेटी उम्मे कुलसूम तशरीफ ला रही है। मौला ने आवाज दी, अब्बास बहन का बाजू था तू, अली अकबर घुटना जमीन पे रखिए, कासिम अम्मारी का पर्दा हटाइए, हाथ जोड़ के कहूंगा आप सब मेरी तरफ जरूर देखिएगा। रावी कहता है इतने में अंदर से किसी बीबी ने आवाज दी, अली की बेटी ज़ैनब कुबरा तशरीफ ला रही है। मौला हुसैन ने कहा अब्बास अम्मारी का पर्दा हटाइए, अली अकबर फुफ्फी का बाजू पकड़े और वो मोहब्बत घुटने जमीन पर रख। जनाबे ज़ैनब ने आवाज दी, अब्बास आज मैं आपसे नाकों पे सवार नहीं हूं, अली अकबर मैं आपसे नहीं और मोहम्मद मेरे बेटों में आपसे सवार। रावी कहते मैंने देखा खुद मौला हुसैन उठे, जैसे ही आगे बढ़े बीबी ने फरमाया भैया मुझे माफ कर दीजिए, आज आप भी मुझे नाका पे सवार ना कराइए, मेरी बहन मुझे बताइए किसे बुलाऊं। कहा भैया उसे बुलाइए जो 11 मुहर्रम को मेरा बाजू कर्बला में पकड़ेगा। मौला ने आवाज दी, मेरा सज्जाद बेटा ऐ ज़ैनुल आबिदीन फुफ्फी को